गाइस ये रिंगटोन टेम्पलेट बिल्कुल फ्री है, नो कॉपीराइट है और इस पर कोई कॉपीराइट नहीं आने वाला है। तो गाइस इसको डाउनलोड करके आप रिंगटोन बना सकते हो काफ़ी अच्छे से। और गाइस ऐसी और वीडियो मतलब ऐसे और टेम्पलेट डाउनलोड करने के लिए हमारे चैनल को चेक कर लो, वहाँ पर आपको सभी प्रकार के टेम्पलेट मिल जाएंगे। अगर इसके अलावा कोई भी प्रॉब्लम हो तो भाई हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर देना, उसमें हम ऐसी बातों पर डिस्कस करते रहते हैं। और हमारा चैनल भी है रिंगटोन वाला, सिर्फ सब्सक्राइबर करना।